मियाँ भाई बोले तो बात ही खत्म, बड़ी बात से तो कर देते दफन, बड़े का है तो बोलो जी भाई, नहीं तो अपने से नहीं होता जी भाई, इसलिए पब्लिक बोलती हमको मियाँ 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 भाई मियाँ। अपन को बोलते मियाँ भाई, दिल्ली का लौंडा मुंबई का शाना, रैप करना सीख रहा तो सुन मेरा गाना, बिरयानी होना तो हैदराबाद आना, मल्ले पली जाके शवर मखाना, कुछ बुल्लापुर के दोनों